हमारे यहाँ त्योहार अकेले नहीं आते, साथ में ढेर सारा प्यार लाते हैं, इतना कि रखने की जगह कम पड़ जाती है। अरे इतना कुछ रखेंगे कहाँ? ऊपर। ऊपर? बस बटन दबाओ, फ्रीजर को फ्रिज बनाओ। पेश है खास आपके लिए सैमसंग स्मार्ट कन्वर्टेबल रेफ्रिजरेटर। अब जब चाहो वन टच में फ्रीजर को फ्रिज बनाओ, ताकि खुशियों के लिए जगह कम ना पड़े।